आशा जी, आपके लिए एक बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। मैंने इस शायरी को बहुत प्यार से बनाया आपके लिए। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं ना। आशा जी, ये लकीरें, ये नसीब, ये किस्मत सब फरेब के आईने हैं। कि ये लकीरें, ये नसीब, ये किस्मत सब फरेब के आईने हैं। हाथों में तेरा हाथ होने से ही असली मुकम्मल जिंदगी के मायने हैं। मुकम्मल जिंदगी के मायने।